तो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है ज़ैनुल आबिदीन। मैं एक प्रोफेशनल फ्रीलांसर हूँ। एक कोई I'm not a technical person, but there's one thing that I know. I think I should share on YouTube. I have this iPhone 10X. बेसिकली प्रॉब्लम ये है कि इसका जो माइक है वो बंद हो चुका है। मतलब मेरी आवाज़ नहीं जा रही, अगलों की आवाज़ आ रही है। तो इसका एक सोल्यूशन है, ये पहले भी मेरे से एक दफ़ा हो चुका हुआ है, तो मैंने इसको जिस तरह ठीक किया था मैं दोबारा से उसी तरह ठीक करने लगा हूँ। तो इसके लिए कोई आपको बाहर से कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक ब्रश चाहिए होता है यहाँ पे, और वही जो जिससे हम ब्रश करते हैं। और इसके अलावा हमें कुछ चाहिए, अगर आप पेट्रोल ले लें कहीं से साफ़ करने के लिए तो पेट्रोल यूज़ कर लें। अच्छा, सबसे पहले आपको एक लकड़ी की चीज़ चाहिए, वो कुछ भी हो सकती है। मेरे पास ये लकड़ी की ये प्लास्टिक वायर है, जिसकी मदद से मैं ये पहले तो अपना हेडफोन जैक साफ़ करूँगा। अगर किसी बंदे का भी हेडफोन जैक भी नहीं चलता तो वो भी ये यूज़ कर सकता है। सबसे पहले तो अपना हेडफोन जैक साफ़ करते हैं नीचे से। अभी देखेंगे कि बड़ी चीज़ें निकलेंगी आपको अंदर से। देखिए, आपको एक ज़रा हार्ड चीज़ चाहिए जिसको यूज़ करके आप जो है ना ये अपना हेडफोन जैक साफ़ कर लें। तो मैं ये पिन यूज़ करने लगा हूँ, लेट से फिर इसके साथ बाहर आती है तो ज़बरदस्त हो जाएगा। हाँ जी, आ रही है। ये बस गन देखें ज़रा कितना निकलेगा अंदर। ये मैंने खुद नहीं डाला, सॉरी, ये चेक करें। नया नया यूट्यूबर हूँ तो ये नहीं पता क्या मोबाइल कहाँ रखना है, कैमरा कहाँ रखना है। जब वैसे आईफोन ये प्रेफर करता है कि किसी भी आईफोन के अंदर कोई भी लोहे या सिल्वर की चीज़ नहीं जानी चाहिए, बट अपने को क्या है, अपने को तो काम निकालना है। मेरे ख्याल से अब ये ठीक है। अब इसके बाद एक जो बेस्ट वे है जो हम यूज़ कर सकते हैं, आपने ये ब्रश लेना है। ब्रश के ऊपर अगर हो सके तो थोड़ा सा पेट्रोल डाल लें। ये मैंने थोड़ा सा पेट्रोल डाल लिया इसके ऊपर, ज़्यादा ना डालिएगा नहीं तो मोबाइल ही ख़राब हो जाएगा। ये लेके इसको मैं इसके अंदर इस तरह से साफ़ करूँगा इसको, और इसके साथ ये स्पीकर वगैरह पे भी ये थोड़ा डाल दूँगा ताकि ये अंदर से ज़रा अच्छी तरह क्लियर हो जाए। ये इसके बाद इसी लेके इसी ब्रश को लेके आपने इसी स्पीकर पे मार लेना है। ये पेट्रोल जो है ना ये कर देगा साफ़ अंदर से, और पानी पेट्रोल ना स्टे करने की वजह से ये शॉर्ट सर्किट भी नहीं होगा यहाँ पे। इसके बाद अगर अब आप इसको चार्जिंग पे लगाएंगे, मेरा चार्जिंग पहले तो नहीं कर रहा था लेकिन लेट से हाँ कहने लग गया ये। और जहाँ तक माइक की बात है, साउंड रिकॉर्डर, पता नहीं एप्पल में साउंड रिकॉर्डर होता ही नहीं है। यही था, आई होप सो कि माइक चल गया होगा। मेरा माइक ख़राब नहीं था, मैं ये बता दूं, मेरा माइक सिर्फ मेरे माइक की सिर्फ वॉल्यूम कम जा रहा था।
लेकिन आप में से किसी बंदे का माइक ख़राब है तो वो इससे पहले कि मोबाइल को ओपन करवा के रिपेयर करवाए तो उससे पहले एक ये छोटी सी टेक्निक ट्राई कर लें। ये हेडफोन जैक साफ़ करके देख ले विद द ब्रश, और पेट्रोल के ज़रिए जिस तरह भी वो कर सकता है। एक दफ़ा ये ट्राई कर ले, अगर इससे भी ठीक नहीं होता तो फिर तो उसको खुलवाना पड़ेगा। लेकिन ये शॉर्ट वे है जिसके ज़रिए मैं तो अपने मोबाइल इसी तरह ठीक करता हूँ। तो ये तो आज की वीडियो, ज़िंदगी रही तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।